हरिओ हरिओ तत्सत बोलो कृष्ण बलराम की जय गंगा मैया की पवन पुत्र श्री हनुमान की जय भक्ता की जय तन तन तन, तन संत स्वामी नमोनाथ महाराज की जय तन तन तन, तन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की जय परिषा संगत की जय हर हर महादेव श्रीमद भगवत पुराण का महातम चौथा अध्याय बोलो कृष्ण बलराम की जय सप्ताह सुनने वाले पूर्ण मनुखों को नारायण जी का दर्शन देना और इतिहास आत्मदेव देव ब्राह्मण का जिसकी स्त्री बड़ी चंडी थी सोच जी ने शनतादिक से कहा जब सब वैष्णव और सर सत्ता सुनकर एक चित्त हो गए, तब श्री वृंदावन बिहारी सावली सूरत मोहनि मुहूर्त में पिताम्बर अर अरतड़ागि अर अरकुंडल जड़ाऊ सहम केसर चंदन के तिलक माथे पर लगाए हुए अर ऊर्धव आदक वैकुंठवासी भगतों को साथ लिए उस ज्ञान जग में आन कर को दर्शन दिया अमृत रूपी कथा सुनकर पहले तो साधु और वैष्णो के हृदय में शाम मुहूर्त दिखलाई देने लगी थी सुख प्रगट में भी सब किसी ने उसका दर्शन करके आपको अपना जन्म सफल जाना और बैकुंठ नाथ को देखते ही जितने वैष्णव और ऋषि सर उस सभा में बैठे थे जय जय बोल कर उठ खड़े हुए और मल्यागर चंदन और फूलों की वर्षा उन पर करने लगे और धूप नई वेद से पूजा करके फिर शंख आदित बजाए फिर पासंग डौत किया ये सब आनंद देखकर नारद मुनि बोले हे संत कुमार जी आपने जो सत्ता जग किया इसमें जिस जिसने ये कथा अच्छा सुने वो सब पवित्र हुए और मुक्त पदवी पर पहुंचे अब और कौन कौन लोग ये अमृत रूपी कथा सुनकर भक्त पार उतरेंगे उनका हाल वर्णन कीजिए संत कुमार ने कहा जो युग के मनुष्य बड़े पापी दुष्ट और लालची अति झूठे चुगल अरकामी उत्पन्न होकर अपने क्रोध में आप जन मरते हैं ए लोग भी सतता जग सुनने से पवित्र होकर मुक्त पदवी को पहुंचेंगे और जो कोई कलयुग में माता और पिता की सेवा और अपने और कर्म रहत, और धर्म से रहते और लोभ में डूबा हो और झूठा चोर और ठग होगा ओ भी एक कथा सुनने से पवसागर से पार उतर जाएगा अब हम एक कथा प्राणी तुमसे कहते हैं सो सुनो दक्षिण दिशा में तुंगपदरा नाम एक नदी है उसके किनारे एक नगर में आत्मदेव नाम ब्राह्मण बड़ा पंडित और तेजवान और परमात्मा रहता था उस ब्राह्मण की स्त्री धुंधली नाम बड़ी चंडी दिन रात संसारी माया में फंसी हुई और अपने पति को सब तरह का दुख देती थी पर ए ब्राह्मण ज्ञानी परमेश्वर की इच्छा इस तरह समझ कर उसके साथ अपने दिन काटता था जब वो ब्राह्मण बुढ़ा हुआ और पुत्र उसके ग्रह में ना पाया तब उसने संतान होने वास्ते वर्थ और नेम रखना आरंभ करके बहुत गाय और सोना ब्राह्मणों को दान दिया इस पर भी इच्छा पूर्ण ना हुई तब वो ब्राह्मण अपने मन में बहुत उदास होकर घर से निकल गया और अपने शरीर त्यागने की इच्छा कर वन में चला गया जब दोपहर को प्यास से बहुत व्याकल होकर तालाब किनारे स्नान करके पानी पिया और उसी जगह बैठकर संतान होने वास्ते चिंता करने लगा तब परमेश्वर की इच्छा एक सन्यासी महापुरुष उस तालाब पर आन पहुंचा जब ब्राह्मण ने उसका तेज देखकर बड़े आदर भाव से अपने पास बैठाया तब उस महापुरुष ने पूछा कहो ब्राह्मण देवता तुम तो इस वन में किस कारण से उदास बैठे हो अपनी सोच का हाल हमें बतलाओ ए वचन सुनते ही ब्राह्मण पर उठा और हाथ जोड़कर बोला महाराज मैंने पिछले जन्म बड़ा पाप किया था इसलिए मेरे संतान नहीं हुई बेटा ना होने से पितृलोक नर्क में जाते हैं यही दुख समझ कर अपने प्राण देने यहाँ आया हूँ जगत में जिसके पुत्र नहीं उसका जन्म लेना और जीना दे अर्थ है और उसके तन और कुल पर पिकार है और ऐसा अपागी हूँ कि मेरी पाली हुई गाय भी बांझ है और मेरा लगाया हुआ वृक्ष भी नहीं फलता जो फल बाजार से खरीद लाता हूँ वो भी सूख जाता है जब ओ ब्राह्मण ये सब बात उस महापुरुष से कहकर बड़ा बरलाप करने लगा तब उस न्यासी ब्राह्मण को बहुत धीरज देकर बोला मैं पुत्र होने वास्ते विचार करता हूँ तुम उदास मत हो फिर उस महापुरुष ने ब्राह्मण की कर्म रेखा देख कर कहा ब्राह्मण तेरे भाग में संतान नहीं लिखी इसलिए सात जन्म तक तेरे पुत्र उत्पन्न ना होगा किस वास्ते इतना रोकर अपने प्राण देता है संसारी माया चुकी है जगत में सेवा दुख के सुख नहीं मिलता काल युग में पुत्र सब को सुख प्राप्त नहीं करते बेटा माता पिता की सेवा नहीं करता अपनी स्त्री और साले और सौरे की आज्ञा में रहता है और माता पिता को दुख देता है स्त्री और भाई और पुत्र सब अपने मतलब के साथी होते हैं इस पर भी माया का ऐसा जाल है कि अंत समय संसारी लोग मन अपना स्त्री और पुत्रों से लगाते हैं और परमेश्वर का स्मरण नहीं करते इसलिए उनको नर्क में जाकर दुख भोगना पड़ता है हे ब्राह्मण तुम पुत्र की इच्छा छोड़ हर चरणों का ध्यान लगा इससे तुझे बड़ा सुख मिलेगा ए बात सुनकर ओ ब्राह्मण बोला हे महाराज मुझको तो पुत्र उत्पन्न होने के सिवा कुछ ध्यान और ज्ञान नहीं सूझता आप कृपा करके एक बेटा मुझको दीजिए, नहीं तो तुम्हारे पर प्राण देता हूं जब सन्यासी ने ब्राह्मण की अदशा देखी तब फिर उसे समझा कर कहा हे ब्राह्मण संतान के वास्ते राजा चित्तक ने दस हजार रानी से ज्या किया इस पर भी बेटे का सुख नहीं पाया इस तरह से बहुत सारे राजा पुत्र की चाना में मर गए अंत मनोरथ उनका सिद्ध ना हुआ जो लोग भागहीन हैं है, उनका उद्दम भी निष्फल हो जाता है इसलिए संतान की इच्छा छोड़ दे बात सुनकर ब्राह्मण ने कहा आप जितनी बात ज्ञान की करते हैं मेरे चित्त में एक भी नहीं बसती। दया करके कोई उपाय कीजिए जिससे मेरे पुत्र हो इस तरह का हाथ देख कर सन्यासी ने संता ने एक फल उस ब्राह्मण को देकर कहा तू ये फल ले जाकर अपनी स्त्री को खिला परमेश्वर की कृपा से तेरे पुत्र होगा जब ओ पुरुष फल देकर किसी तरफ से चला गया तब आतम देव घर पहुंचा और ओ फल अपनी स्त्री को देकर बोला इसके खाने से तेरे लड़का होगा ये बात कहकर ब्राह्मण देवता कहीं बाहर चले गए इतने में एक सखी उसके पास पहुंची तब ब्राह्मणी ने उससे कहा ये फल मेरे स्वामी ने पुत्र होने के वास्ते कहीं से लाकर मुझे दिया है पर मैं गर्भ रहने के डर से ना खाऊंगी गर्भवती स्त्री का जी मचलाकर उससे भोजन नहीं खाया जाता गर्भ होने से मुझे चलने फिरने में दुख होगा घर के भीतर बैठना पड़ेगा और सची सहेलियों से पिछड़ना और गावने बजावने में विघ्न होगा और जनन समय बहुत दुख होगा तद लड़का पेट में टेढ़ा हो जावे मेरे प्राण निकल जाएंगे और मेरा शरीर कोमल है दुख कैसे सहूंगी यद्यपि बिछौने को मूत्र से भ्रष्ट कर देता है उस दुर्गंध में मुझसे किस तरह रह जाएगा इस सब दुख के उठावने से विधवा अच्छी होती है जिनको गर्भ का दुख नहीं उठाना पड़ता ऐसी ऐसी अनेक बातें उस ब्राह्मणी ने अपनी सहेली से कहकर वो फल नहीं खाया उठाकर रख छोड़ा और अपने पति से झूठ कह दिया कि मैंने फल खा लिया है थोड़े दिन उपरांत उस ब्राह्मणी की बहन ने वहां आकर पूछा कि बहन तुम इन दिनों में बहुत दुबली और उदास मालूम होती हो इसका क्या कारण है तब उसने अपनी बहन से कहा मेरे स्वामी ने एक फल पुत्र होने वास्ते कहीं से लगात लाकर मुझे दिया था सो मैंने गर्व रहने से दुख से वो फल नहीं खाया और अपने पति से फल खाने का हाल झूठ कह दिया गर्व मेरे नहीं है इस बात का उत्तर क्या दूंगी इस कारण मैं उदास रहती हूं ए बात सुनकर उसकी बहन बोली हे प्रिय बहन तुम कि कुछ चिंता मत कर मेरे एक महीने का गर्व है सो तू अपने पति से कह दे कि मुझको गर्व है जब मेरे लड़का होगा तब मैं वो बाल पटुझे देकर उसको तेरा बेटा प्रगट करके दुध पिलाया करूंगी इस बात की खबर तेरे पति को ना होगी और जो फल तेरा स्वामी लाया है वो तू अपनी गाय को खड़ा दे ए सुनते ही उस ब्राह्मणी ने प्रसन्न होकर वो फल गाय को खड़ा दिया और अपने बहन को आत्मदेव से छिपा कर घर में रखा जब दसवें महीने उसके बेटा हुआ तब उस ब्राह्मणी ने अपने पति से कहला भेजा कि मेरे लड़का हुआ है ये बात सुनते ही आत्मदेव ने मंगलाचार बना कर ब्राह्मणों और जाचकों को बहुत सा दान बचना दिया और ब्राह्मणी ने अपने पति से कहा मुझे दूध नहीं उतरता और मेरी बहन को दूध होता है उसका बालक छ महीने का होके जाता रहा तुम कहो तो उसे दूध पिलाने वास्ते बुलाकर यहाँ रखूं ब्राह्मण ने कहा बहुत अच्छा बालक को किसी तरह पालना चाहिए जब इतनी बात ब्राह्मण ने कही तब ब्राह्मण की बहन प्रगट लड़के को दूध पिलाने लगी और ब्राह्मण ने उस बालक का नाम रखा जब दो महीने का कुंडकारी हुआ तब गौ को भी उस फल के प्रताप से एक लड़का बहुत सुंदर माँ रूप जन्मा पर उस बालक के दोनों कान गौ के समान थे उसको देखकर ब्राह्मण में प्रसन्नता से गोकर्ण नाम रखा और दोनों लड़कों को अपना समझ अच्छी तरह पालने लगा जब वो दोनों बाल बालक सियाने हुए तब गोकर्ण पढ़ लिखकर बड़ा पंडित और बुद्धिमान और परमात्मा हुआ और कुंभकारी महामूर्ख अकर्णी और चोर और जोहारी होकर वो कर्म करने लगा जब वेसवा गमन करने में सब घर का धन खर्च कर डाला तब तुम तुचारी अपने माता पिता को पीड़ित कर सब कपड़ा और बर्तन घर से ले गया और उसको भी बेचकर सब गर्व वेशवा को दे डाला जब ये दशा अपने बेटे की ब्राह्मण देवता ने देखी तब रोकर कहने लगा कि ऐसा अधर्मी पुत्र होने से जो मुझे दुख देता है मैं बिना संतान के बहुत अच्छा था इस जीने से मेरा मरना अच्छा है जिससे महाकष्ट दुख से छुट जाओ ए हाल आत्मदेव का देख कर गोकर्ण ने कहा हे पिता संसार में सिवा दुख के सुख किसी को नहीं होता तुम किस वास्ते इतनी चिंता करते हो जगत में राजा और परजा धनी और कंगाल जितने पुरुष हैं सबको एक दुख लगा रहता है जिसने संसारी माया छोड़कर परमेश्वर में ध्यान लगाया उसको सुख होता है इसलिए तुम अज्ञान साज कर स्त्री और पुत्र का मोह मन से तोड़ डाले और वन में जाकर परमेश्वर का भजन करो तब तुमको सुख मिलेगा संसारी माया मोह में फंसे रहने से पुरुष नरक भोगता है जब ये बात गोकर्ण कारण की सुनकर ब्राह्मण देवता को कुछ ज्ञान हुआ तब उसने गोकर्ण से कहा तुमने बहुत अच्छी समति हमको बतलाई पर बिना ज्ञान सीखे वन में जाकर क्या करूं? जो मेरे उधार का उपाय सो भी बतला दे ए वचन सुनकर गोकर्ण बोला हे पिता ए मन तुम्हारा जो संसारी जो संसार की माया मोह के बीच में लगा है ए मन तुम्हारा जो संसार की माया मोह के बीच में लगा है इस मन को तुम उनकी तरफ से खींच कर हर कारणों में लगाओ वन में अकेले बैठ कर परमेश्वर का ध्यान करो संसारी माया और तृष्णा छोड़ दो ये बात साधन करने से बहुत सुख पाओगे मुक्त पदवी पर पहुँचोगे ये ज्ञान सुनते ही आत्मदेव देव ने प्रसन्न होकर संसारी माया को छोड़ दिया और वन में जाकर परमेस्वर का सिमरन और ध्यान करने लगा कुछ दिन बीते तब अपने देह त्याग कर मुक्त पदवी पर पहुंचा बोलो कृष्ण बलराम की जय गंगा मैया की जय स्वामी जी महाराज की जय हर हर महादेव